सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸ਼ੈਵਰਲੈਟ ਇੰਜੋਏ ਆਈ ਹੈ ਗੱਡੀ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਦੂਜੇ ਗੇਅਰ 'ਚ ਵਿੱਚ ਨਾ ਅੰਦਰੋਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਊਂਡ ਆ ਰਿਹਾ ਇਹਦੇ ਤੇ ਕਲੱਚ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਊਂਡ ਆ ਰਿਹਾ। ਜਦੋਂ ਚੌਥੇ ਗੇਅਰ 'ਚ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਹਟ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹਦਾ ਹੁਣ ਗੇਅਰ ਖੋਲ ਕੇ ਦੇਖਦੇ ਆ ਵਿੱਚੋਂ ਕੀ ਨਿਕਲਦਾ। चलो सारी आप फिटिंग गेयर खोलेंगे। गेयर खोल के थानू दिखाते हैं जो की निकलता है। सारा चेक करते हैं खोल के। लो जी गेयर आप डाउन कर लिया है। ठीक है जी। हुण आप सारी गेयर की प्रॉपर फिटिंग खोलेंगे सारी ये गेयर खोल के फिर आप देखते हैं जो की निकलता है। दोस्तों प्रॉपर पंजवें गेयर वाला टापा खोलेंगे। गोली फस्ट वाला जुगाड़ कितों होंदा बस करा हुण। इधर मार था मैडम जंतर मंतर का निकल गया रोलर वजन वाशल लो जी आप पंजवें गेयर का गरारियां सारियां कढ़ लिया। हम आप खोलेंगे लॉक। एक आ लॉक खोलेंगे ਇਹਦਾ। ठीक है जी। ये अंदर डबल गेयर ना पवे ਉਹਦੇ वास्ते लॉक लाया हुआ है। ठीक है जी। तो खोल के देखते हैं की मसला खोल दी
ਕੰਪਨੀ ਵਾਲੇ ਵੀ ਸੋਚਦਾ ਹੋਣਾ ਇਹ ਦੋ ਹੀ ਬੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੇਰ ਕਰਦੇ ਹੀ ਜਾਦੇ ਕਿੱਦਾਂ ਵੱਡਾ ਦੇਗਾ ਲਫੜਾ ਲੁਫੜਾ और दोस्तों आप सारी फिटिंग खोल ली है जी हम वाश लाने फिल्मा कटांगे दोनों साइडा दी पराली है की कर पहले बैरिंग है और दोस्तों जी आप सारा फिटिंग की खोल ली है हम चक्कांगे आप चक्को बई घुमा दूंगी ਇਹਨੂੰ ਘੁਮਾ ਦਾਂ ਇਹ ਸਾਈਡ ਘੁਮਾ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਚੇਂਜ ਕਰ चलो चलो लो दोस्तों जी पहले दूजे तीजे गेयर च आवाज़ आती थी अपना चौथा गेयर है चौथे गेयर की करी चौथे गेयर का बैरिंग आ यही आवाज़ आती थी मेरे खराब बैरिंग आप चेंज करा बैरिंग तो खराब हो गया चलो ठीक है दोस्तों आप मिलते हैं ये दो वीडियो पार्ट बनावांगे दूजे पार्ट के फिटिंग करांगे ओके बाय बाय।